आज हम बनाएंगे चिकन बिरयानी, जिसको खाकर आपकी गांड में आ जाएगा आंधी। कढ़ाई में पेलम पेल तेल डाल दें। जैसे आपकी एक्स ने आपका काटा था उसी तरह प्याज काट कर डाल दें। वैसे मुझे पता है आप 30 सेकंड से ज्यादा नहीं हिला पाते, पर यहाँ 10 मिनट तक हिलाना पड़ सकता है। दोस्तों, लहसुन पेस्ट के बिना बिरयानी कैसे बन सकता है, इसलिए 1 चम्मच डाल दें। अब तब तक हिलाएं जब तक कि ये पानी न छोड़ दे। पानी निकल जाए तो चिकन डाल दीजिए। फिर बिरयानी मसाला भी डाल दें। अगर आपको चटपटा सा चाहिए तो आप मेरा मसाला भी डाल सकते हैं। थोड़ी देर बाद आयरन मैन के ट्रैक्टर डिस्ट्रॉय करके डाल दें। फिर थोड़ी देर पका लेने के बाद अपना दही डाल दें। अरे सही में अपना दही मत डाल देना। फिर घास फूस डालकर और थोड़ी देर के लिए छोड़ दें। जैसे टांगों के बीच में सबसे स्पेशल चीज होता है, उसी तरह भातों के बीच में चिकन डाल दीजिए। अब क्या, बिरयानी पेल कर खाओ और गांड फाड़ कर सो जाओ।